मम्मी खांसी और ठंड से बुरा हाल हो गया, कुछ गर्मा गर्म खिला दो। चल मेथी का काम बाद में करूंगी, मैं तेरे लिए एक ऐसी चीज बनाती हूँ जिससे तेरी एक खांसी और ठंड दोनों ही छूमंतर हो जाएगी। 2 मिनट दे मुझे। और यहाँ पर मैंने ले लिया है 250 ग्राम गुड़। ऑर्गेनिक गुड़ है ये, मसाले वाला गुड़ नहीं लेंगे क्योंकि उसमें बहुत मसाला होता है, वो काम नहीं करेगा। ऑर्गेनिक गुड़ ही हम लेंगे। और यहाँ पर गैस पर मैंने चढ़ा दिया है बर्तन और उसमें डाल रही हूँ 300 ml पानी। 1 गिलास में मेरे 300 ml पानी आ जाता है। अब पानी थोड़ा सा गर्म हुआ है, उसके बाद ही मैंने डाल दिया इसके अंदर गुड़। गुड़ को अच्छी तरह से मेल्ट कर देंगे, कोई इसकी चाशनी वगैरह नहीं बनानी है। और आपके यहाँ भी ये रेसिपी बनती है क्या, ज़रूर बताइएगा। और आप लोग कहाँ कहाँ से हमारी वीडियो देखते हैं। तो गुड़ का पानी है वो गर्म हो चुका है, एक साइड रख दिया, अपने आप ही पिघल जाएगा। अब इसमें डाला है हमने थोड़ा सा घी और थोड़ा सा हमने डाल दिया आटा। तो आटे को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। आटा इसमें मुश्किल से 15 ग्राम से ज़्यादा आटा नहीं है, ये गेहूं का आटा। देखिए भुन गया है अच्छी तरह से आटा। और अब हम इसमें डाल देंगे गुड़ का पानी, जो हमने गुड़ पिघलाया था ना, गुड़ का पानी डाल देंगे। और देखिए थोड़ा सा गुड़ बच गया, कोई बात नहीं, इतना ही पानी हमने डाला है। जो गुड़ थोड़ा सा बच गया उसे छोड़ दिया। अब डाला है इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ही हमने ड्राई जिंजर पाउडर, आधा चम्मच ही हमने डाला इलायची पाउडर और 1-2 चुटकी काली मिर्च पाउडर। अच्छी तरह से इसको हम उबाल लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, इसको पतला पतला ही गरम गरम ही पीना है। थोड़े से हमने डाल दिए इसके अंदर तिल। हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। कटोरी भरकर बेटी को गरम गरम ही पीने को देती हूँ ताकि उसको जो भी ठंड लगी है ठंड तुरंत ही निकल जाए। ला ये फोन रख और ये देख, गर्मा गर्म तेरे लिए बनाया, 2 मिनट में बन गया। इससे तेरी सारी जो सर्दी लग रही है ना तुझे, वो भी खत्म हो जाएगी। और जो गले में ये खांस रही है ना, वो खांसी भी ठीक हो जाएगी। इसको खा। थैंक यू। वेलकम।